गाड़ी में वाइब्रेशन का प्रॉब्लम है। इंजन आरपीएम 1000 से ऊपर है। अभी कोई आरपीएम है इसका 1200। एसी चलाने के बाद ज़्यादा वाइब्रेशन होता है। देखते हैं इसका ऑन हो गया एसी, और इसका फ्लक्चुएशन देखिए। और ये हाई लो हो रहा है। यहाँ इंजन कंडीशन है, बहुत वाइब्रेशन आ गया इसमें। और एक्सीलेटर लेने पे हल्का वाइब्रेशन फील आता है, जैसे कि कोई सिलेंडर प्रॉपर काम नहीं कर रहा है। करते हैं इसको डायग्नोस, क्या गड़बड़ है। स्कैनर में कोई फॉल्ट कोड नहीं आ रहा है। रीड फॉल्ट कोड, नो DTC। एसी चलता है तभी वाइब्रेशन ज़्यादा होता है, एसी बंद होता है वाइब्रेशन खत्म। ये एसी कंप्रेसर रुकेगा, बंद हो गया एसी कंप्रेसर, और वाइब्रेशन देखिए ख़त्म हो गया। फिर एसी कंप्रेसर ऑन हुआ, ये देखिए वाइब्रेशन। यही प्रॉब्लम है। ये इग्निशन कॉइल निकालने पर कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है। ये सिलेंडर काम नहीं कर रहा है 3 नंबर, इस पर फ़र्क पड़ रहा है। 1 नंबर, इस पर भी फ़र्क पड़ रहा है। बोलते हैं कॉइल में गड़बड़ी है, तो पलट में देखते हैं। तो ये कॉइल ख़राब है, यहाँ से करंट बॉडी शॉर्ट कर रहा है, लीक कर रहा है यहाँ से। और ये तीनों प्लग भी इसका शॉर्ट कर रहा है। ये देखिए क्रैक है यहाँ से पूरा, अंदर का स्थिति भी ख़राब है। तीनों का वही हाल है, सब क्रैक है। तीनों इग्निशन कॉइल ही हमको डालना पड़ेगा। तीनों कॉइल, ये तीनों इग्निशन कॉइल MGP का आ गया है ओरिजिनल। अब फिट करते हैं। इसका प्लग तीनों बदल दिए हैं, इसमें लग गया है। तीनों इग्निशन कॉइल फिट हो गया है। अब गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। वाइब्रेशन सही है। अब एसी को ऑन करते हैं। एसी चालू हो गया, देख सकते हैं इसका वाइब्रेशन। ये फ़र्क पड़ रहा है निकालने पे, पहले नहीं पड़ रहा था। और गाड़ी का वाइब्रेशन भी सही हो गया, जो फ्लक्चुएशन था। एक्सीलेटर लेने पर मिसफायरिंग शो हो रहा था, वो भी सही हो गया। इसको फिट करते हैं, गाड़ी हो गया कंप्लीट। इंजन आरपीएम भी 800-900 हो रहा है। आरपीएम फ्लक्चुएट बंद हो गया है, देखिए यहाँ भी वाइब्रेशन किया। ओके, थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक एंड